खांसी है क्या? खांसी है? अभी देखते हैं। खांसी लग रहा है तुम्हें? तुमको खांसी ज़्यादा हो गया है? अरे लल्ला कब से खांसी है? एक हफ्ता हो गया लल्ला। चाची जी आपको लग रहा है टीबी की शिकायत है, खांसी ज़्यादा आ रही है, आपको चेकअप कराना पड़ेगा। भाभी जी, लो चाची जी, आपको टीबी की शिकायत लग रहा है मुझे। हाँ, खांसी आ रहा है ज़्यादा, एक हफ्ता होगा खांसी आते थे। एक हफ्ता हो गया। तो चाची जी, चाचा नहीं आए साधन में? चाचा ना चल मिल रहा। चाचा ही ना चल मिल रहा है। चाची तो अभी तो जवान है, चाचा को बूढ़ा हो गया हैं? चाचा जी बूढ़े हो गए क्या हमारे? एक बार हमें दर्शन करा दे, चाचा को देख ले, चाचा कैसे हैं? लल्ला चाची के देख लिया, दर्शन हो गया, समझ चाचा भी हो गया। चाची तो सही है इस वक्त, चाची तो फिट है, खाली जे टीबी की बीमारी हो रही चाची को। चाची देखिए तुम्हें हो रही है खांसी, खांसी वजह तो खांसी तो ऐसे ऐसे बाहर अंदर बाहर हो रहा है। दे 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 कितना हो कितना हो रखना। अरे दे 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 बस देखिए ना तुम्हारे पूरे पेट में। अरे लाला चेपर का दवाइयाँ दे दो का पेटवा बस तड़ा हाथ चाची के मैं पते देख रहा हूँ ना, नीयत खराब होता का। ना चाची का देख रहा हूँ, चाची पे ना चाची का ऐसे नहीं है, मैं देख रहा हूँ ना चाची को बहुत खांसी आ रही है, कैसे जल्दी से याद कर दूँ चाची का। चाची की बस बस चाची बस चाची बस चाची ये बल्लाई मारा था बेटा वाला होता है ना चाची चाची कौन बात ना बेटा चाची ये बल्लाई मार ले साल लगी चाची काकी तो क्या करे उठता की। चाची देखिए मैं इंजेक्शन दे दूँ आपको, मुझे तो इंजेक्शन देने में लाश लग रहा है ना, देना पड़ेगा चाची को। लला अपना इंजेक्शन में दे दो। अच्छा सही है, अपना वाला यही लगा दें। अपना वाला काला वाला कोबरा वाला। हाँ वही लगा हूँ, वही ये ले आए काला वाला, सही है ये काला वाला ये। चाची प्यास लगा दूँ, ठुकमा वाला लगा दूँ? अरे प्यारे से लगा दो। आई अरे चाची चाची पकड़ो ऐसे पकड़ो, मेरे हाथ तो छोड़ो चाची, चाची का भी लग रहा है मुझ पे, नींद खराब हो रही है चाची का। अरे ना चाची देखिए इंजेक्शन लगा दे, 2 गोली दे रहा हूँ आपको, एक कैप्सूल भी दे दूंगा और थोड़ा चीज दूंगा, मुँह में डालो, मुँह में डाल लो। चाची मुँह लिया कभी? नहीं चाची चाची मुँह कभी नहीं लिए? जरूर लिया होगा, इतनी बड़ी होगी मुँह तो लिया होगा। लो आज हमारा ले लो मुँह में। ये तो बल्ले लही बाजी बार वाला तो वही तो हम पूछ रहे हैं कि भी लिए है, नहीं लिए हो तो हाँ ले लो। तुम्हें खांसी बहुत हो गई चाची, चाची जी तुम पूरा लाल लाल कर दिए है, इतनी लिपस्टिक लगाए होठों पे, पूरा लाल लाल कर दिए मेरा औजार। हाँ ये औजार पूरा लाल कर दिया चाची। चाची तुम्हें टीवी सिखा दो, तुम्हें कब करना कल को फिर आ जाना मेरे पास, सही है? बड़े तरह से इलाज करूँगा आपका।